हेलो फ्रेंड्स, कोरोना काल ने खांसी को एक बहुत बड़ी बीमारी बना के हमारे सामने रख दिया है। इस खांसी को दूर करने के लिए मैं अपनी दादी माँ का एक घरेलू नुस्खा अदरक की चटनी बनाने वाली हूँ। इस चटनी के प्रयोग से हम बलगम वाली खांसी, सूखी खांसी दोनों में यूज कर सकते हैं। आइए बनाते हैं अदरक वाली चटनी। इस चटनी के लिए हमें ये अदरक की ज़रूरत पड़ेगी, ये शहद है और ये आधी चम्मच काली मिर्च। इन तीनों चीज का यूज करेंगे हम। ये तैयार है हमारी अदरक वाली चटनी। इस चटनी का प्रयोग हम 1 गिलास गुनगुने पानी में करें। इससे हमको खांसी में बहुत आराम मिलेगा, बलगम वाली खांसी में भी बहुत आराम मिलेगा। धन्यवाद।